दोस्तों, आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है एग्जॉस्ट और ये पल्सर NS 160 पर लगाने वाले हैं। आप देख सकते हैं बाइक बहुत ही मजेदार है और पार्टी का कहना है कि मेरा पिकअप भी बढ़ना चाहिए, माइलेज भी बढ़ना चाहिए और साउंड क्वालिटी भी अच्छा होना चाहिए। तो हम इसको लगा रहे हैं, देख सकते हैं कितना अच्छा है और इसका रेट भी हम बताएंगे। ये ऑनलाइन 1500 का मिला, बहुत ही शानदार है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। अगर नया है तो फेसबुक पर फॉलो कर देना और यूट्यूब पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं FJ ऑटो। दोस्तों, आज हमारे गैराज में पल्सार N160 आई है। इस बाइक में आज हम नया एग्जॉस्ट लगा रहे हैं ताकि बाइक का साउंड और भी शानदार हो जाए। दोस्तों, अच्छा एग्जॉस्ट लगाने से बाइक की आवाज़ क्लियर होती है और राइडिंग में भी अच्छा फील आता है। अब आप देख सकते हैं हम एग्जॉस्ट को पूरे सही तरीके से फिट कर रहे हैं ताकि इंजन पर कोई असर ना पड़े। थोड़ा रुकें। अब दोस्तों चलते हैं साउंड टेस्ट पर। बाइक स्टार्ट की आवाज़। दोस्तों, आपने खुद सुना, साउंड न ज़्यादा तेज़ है और न ही खराब, एकदम स्मूथ और भारी है। अगर आप भी अपनी बाइक में ऐसा साउंड चाहते हैं या बाइक की कोई भी सर्विस कराना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं। FJ ऑटो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे पेज को फॉलो करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों। होल्डिंग नहीं करा ऑटो में। डिपिकलेट काको फोन करो, काको फोन करो। तो देखिए दोस्तों, हम लोग का पल्सर NS 160, हाँ गौरदास है तो सानी यहाँ ये तो करिए ना। फिटिंग हो गया है, खाली इसका टाका देना है। 1 टका, 1 टका है।